सो है गाइस, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत ही अच्छे हो गए। तो गाइस मेरा नाम है काश। गाइस आज के इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करने वाले Realme Narzo 50a की। तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक जरूर देखो क्योंकि इस वीडियो में मैंने आपके लिए गिव अवे भी रखा है, तो प्लीज़। सो गाइस बॉक्स को अनबॉक्स करते ही सबसे पहले आपको एक सेक्शन देखने को मिल जाता है जहाँ पर देख लेते हैं क्या कुछ देखने को मिलेगा। तो गाइस यहाँ पर आपको एक यूज़र मैनुअल देखने को मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना स्मार्टफोन देखने को मिल जाता है, तो रखते हैं इसको साइड में। इसके बाद यहाँ पर आपको टाइप सी केबल देखने को मिल जाता है और हाँ गाइस यहाँ पर आपको एक अडेप्टर देखने को मिल जाता है 18 वॉट का आउटपुट के साथ। तो गाइस ये हमारा स्मार्टफोन। देखते हैं कि यहाँ पर आपको कैसा सिम स्लॉट का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो गाइस यहाँ पर आपको मल्टीपल सिम स्लॉट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सो गाइस यहाँ पर हमने स्मार्टफोन को बूट कर लिया। अगर बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले क्वालिटी को लेकर, तो गाइस आप देख सकते हो मैंने आधा ब्राइटनेस किया फिर भी इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले क्वालिटी देख पा रहे हो, काफ़ी ब्राइट डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। अगर बात करें डिस्प्ले स्पेक्स के बारे में, तो गाइस यहाँ पर आपको 6.5 इंच की फुल एचडी प्लस आईपीएस डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी। फिर भी ये डिस्प्ले आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है, काफ़ी ब्राइट डिस्प्ले यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। गाइज अगर बात करें इस स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस को लेकर, तो गाइज इस स्मार्टफोन में आपको काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। इसके पहले बात करते हैं इस स्मार्टफोन की प्राइसिंग को लेकर, क्योंकि प्राइसिंग पे ही सब कुछ डिपेंड करता है। तो गाइज इस स्मार्टफोन की प्राइसिंग आप सुनकर हैरान हो जाओगे। इस स्मार्टफोन की प्राइसिंग अंडर 10,000 होने वाली है। मैं कंफर्म प्राइस नहीं बताने वाला हूँ। इस स्मार्टफोन की प्राइस जो होने वाली है वो 10,000 की होने वाले हैं इंडिया में। सो इस प्रोसेसर को लेकर बात करते हो गाइज, यहाँ पर आपको मीडियाटेक हीलियो G85 देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा प्रोसेसर। और इस स्मार्टफोन में आपको काफ़ी अच्छी गेमिंग एक्सपीरियंस देखने को मिल जाएगी और डेली यूजेस के लिए तो आपके लिए बेस्ट है। तो काफ़ी अच्छा यह स्मार्टफोन आपको देखने को मिल जाता है परफॉर्मेंस वाइज। सो गाइस जल्दी से बात कर लेते हैं इस स्मार्टफोन की गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए क्या कुछ करना पड़ेगा। तो गाइस सबसे पहले इस वीडियो को एक लाइक करना है, नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, और सबसे इंपॉर्टेंट बात, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर देना है। बस ये स्मार्टफोन आपका हो जाएगा और इसका जो गिव अवे रिजल्ट है बहुत जल्द आने वाला है, तो प्लीज़ गिव अवे पार्टिसिपेट जरूर कर लीजिएगा। सो जब बात करते हैं इस स्मार्टफोन की कैमरा को लेकर, क्योंकि यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी कैमरा देखने को मिल जाती है, काफ़ी अच्छी तो नहीं लेकिन काफ़ी ठीक ठाक कैमरा देखने को मिल जाती है। अगर हम बात करें इस स्मार्टफोन की कैमरा के स्पेक्स के बारे में, तो गाइस 13 मेगापिक्सल का रियर में कैमरा देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें फ्रंट कैमरे की, तो गाइस यहाँ पर आपको 8 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। तो एक ठीक ठाक कैमरा आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिल जाता है। अब बात ये रही कि इस स्मार्टफोन में आपको इमेज क्वालिटी कैसी देखने को मिल जाती है। तो मैंने इस स्मार्टफोन से बहुत सारे इमेज क्लिक किया और देख पा रहे होगे आपको काफ़ी अच्छा यहाँ पर इमेज क्वालिटी इस स्मार्टफोन से देखने को मिल जाता है। तो ऑल ओवर काफ़ी अच्छा इस स्मार्टफोन का आपको कैमरा देखने को मिल जाएगा। तो गाइस आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी। अगर आपको वीडियो कहीं पर भी अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और गाइस ऐसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दीजिएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, एक लाइक जरूर कीजिएगा जिससे हमको काफ़ी मोटिवेशन मिलेगा। तो प्लीज़ इस वीडियो बस इतना ही, मिलता है अगले वीडियो। तब तक के लिए हैव अ नाइस डे, टेक केयर एंड बाय बाय।